आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट कैसे डालेंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। साउंड इफेक्ट डालने से क्या होता है मैं आपको बता रहा हूं। जब आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज करते हैं तो आपका वीडियो देखने और सुनने में अट्रैक्टिव लगने लगता है, जिससे ऑडियंस आपके वीडियो को ज़्यादा देखना पसंद करता है। और जितना ज़्यादा ऑडियंस आपके वीडियो को देखेगा, वॉच करेगा, उतना आपका वॉच टाइम भी बढ़ेगा और व्यूज़ भी बढ़ेगा। ये है साउंड इफेक्ट लगाने का फ़ायदा। गाइज, आज मैं VN ऐप से आपको वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना सिखाऊंगा। बस आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा एंड तक वॉच कर लीजिएगा। यदि आप VN ऐप से अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट डालते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी कॉपीराइट इशू देखने को नहीं मिलता है। तो चलिए गाइस, फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर कॉल पर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कुछ तरह की वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक जाए और आप इस वीडियो को देख सको। तो चलिए गाइस, फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए एग्जाम्पल के लिए एक वीडियो में साउंड इफेक्ट को डालकर दिखाता हूं, ताकि आप भी अपने वीडियो में इजीली साउंड इफेक्ट को डाल सको। तो गाइस, VN ऐप से मैं साउंड इफेक्ट को डालना सिखाऊंगा। तो देख सकते हैं ये है VN ऐप, ठीक है। सिंपली इसको इस प्रकार से ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं यहाँ नीचे में प्लस का आइकन यहाँ पर शो कर रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर में न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका गैलरी यहाँ पर ओपन हो जाता है। आप जिस वीडियो में साउंड इफेक्ट को डालना चाहते हो उस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मैं इस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली इसमें क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपका वीडियो टाइमलाइन पर आ चुका है, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को सबसे पहले कट करेंगे, यानी कि मैंने जहाँ से बोलना स्टार्ट किया है वहाँ से रखेंगे, बाकी बेकार पार्ट को काट कर हटा देंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं इस वीडियो में मैंने यहाँ से बोलना स्टार्ट किया है, यहाँ से, ठीक है। चलिए आगे वाला पार्ट को इस प्रकार से काट कर हटा देते हैं। उसके बाद कहाँ तक मैंने बोला है, तो यहाँ तक मैंने बोला है, बाय बाय, ठीक है। तो चलिए पीछे वाले पार्ट को भी इस प्रकार से काट कर हटा देते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं प्ले करके आपको सुनाता हूँ। आई होप सो गाइज, ये तो देख सकते हैं यहाँ स्टार्टिंग में मैं बोला हूँ आई होप सो गाइज। देख सकते हैं यहाँ पर मैं प्ले करके आपको सुनाता हूँ। आई होप सो गाइज, ये वीडियो आप लोग, ठीक है। जहाँ से मैं बोला हूँ आई होप सो गाइज, वहाँ सबसे पहले कर्सर को ले आएंगे, ठीक है, ठीक है। ले आएंगे। लाने के बाद सबसे पहले यहाँ पर एक टेक्स्ट लिखेंगे, ठीक है। टेक्स्ट लिखेंगे। टेक्स्ट लिखेंगे क्या, आई होप सो गाइज, ठीक है। स्टार्टिंग में यही मैंने बोला है, तो यहाँ पर लिख लेंगे आई होप सो गाइज, ठीक है। और चलिए सबसे पहले इसको बॉर्डर दे देते हैं, ठीक है। और इसको इस प्रकार से नीचे चलाते हैं, सॉरी नीचे ले आते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से टिक कर देते हैं। अब चलिए मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ जहाँ से मैंने बोलना स्टार्ट किया है, ठीक है। आई होप सो गाइज, वहीं पर देख सकते हैं वहीं से स्टार्टिंग होगा ये टेक्स्ट, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आई होप सो गाइज, ये आई होप सो गाइज, ये देखते हैं। चलिए सबसे पहले इसको हल्का से एनिमेशन दे देते हैं, ठीक है। चलिए टेक्स्ट को मैंने एनिमेशन दे दिया। अब चलिए मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, ठीक है। आई होप सो गाइज, ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। देख सकते हैं किस प्रकार से एनिमेशन होता हुआ मेरा टेक्स्ट आया, ठीक है। और देख सकते हैं किस प्रकार से मेरा टेक्स्ट एनिमेशन होता हुआ जाएगा। चलिए मैं आपको फिर से प्ले करके दिखाता हूँ। आई होप सो गाइज, ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देख सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे, साउंड इफेक्ट को कहाँ लगाएंगे, सबसे स्टार्टिंग में साउंड इफेक्ट को लगाएंगे जहाँ से मेरा टेक्स्ट एनिमेशन होता हुआ आ रहा है, ठीक है। तो कर्सर को सबसे पहले ले जाएंगे यहाँ पर, यहाँ से ही मेरा टेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो कर्सर को यहाँ पर ले आएंगे, ठीक है। लाने के बाद अब साउंड इफेक्ट को कैसे लगाएंगे आप ध्यान से देखिए, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर एक म्यूजिक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे में दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, म्यूजिक, इफेक्ट और रिकॉर्ड। देख सकते हैं यहाँ बीच वाला में एक इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है, इफेक्ट का। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ढेर सारा साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है, जो बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, ठीक है। देख सकते हैं एक ये वाला बॉक्स और एक ये वाला बॉक्स, इसमें दोनों में, ठीक है, सिर्फ टेक्निकल से रिलेटेड आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं, ठीक है।
ढेर सारा आपको टेक्निकल से रिलेटेड साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कार्टून का सबसे फर्स्ट में आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, कार्टून का एक बॉक्स है, ठीक है। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ढेर सारा कार्टून से रिलेटेड साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा, जो आप अपने कार्टून वीडियो में यहाँ से यूज कर सकते हो, ठीक है। चलिए मैं आपको प्ले करके पहले सुनाता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर ढेर सारा कार्टून से रिलेटेड साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। देख सकते हैं इस प्रकार से। फिर यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर फनी साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है इस वाले बॉक्स में, ठीक है। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ढेर सारा फनी साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। देख सकते हैं ढेर सारा साउंड इफेक्ट यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। यदि आपका कार्टून से रिलेटेड यदि आपका चैनल है तो आप यहाँ से साउंड इफेक्ट को ले जाकर वहाँ पर यूज कर सकते हो, ठीक है। चलिए फिर यहाँ से बैक आते हैं। बैक आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर रिंगिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कूल का। चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ, ठीक है। देख सकते हैं बिलिंग का, डिंग डिंग थ्री, डोरबेल, डिंग, कुकू, इस प्रकार से ढेर सारा यहाँ पर साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। चलिए यहाँ से बैक चलाते हैं। बैक आने के बाद जिस वीडियो में मैं आपको साउंड इफेक्ट लगाना सिखा रहा था वो एक टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो था, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं देख सकते हैं इस वाला बॉक्स में आता हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ टेक्निकल से रिलेटेड साउंड इफेक्ट है, ठीक है। तो चलिए सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ढेर सारा टेक्निकल से रिलेटेड साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। देख सकते हैं शार्प स्विच, फ्लाई, देख सकते हैं शार्प शूज, सिक वाइट, फास्ट शूज, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं किसको यहाँ से सिलेक्ट करूँगा। देख सकते हैं ये जो लिखा हुआ है शार्प शूज, ठीक है, ये वाला, ठीक है। सिंपली इसको मैं सिलेक्ट करने वाला हूँ। कैसे सिलेक्ट करेंगे देख सकते हैं यहाँ सबसे लास्ट में देख सकते हैं यूज का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। सिंपली इसमें क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही मेरा साउंड इफेक्ट यहाँ पर लग चुका है। चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ, ठीक है। देखिए जब मेरा यहाँ पर टेक्स्ट जब यहाँ पर लिख कर आएगा उसी समय मेरा साउंड इफेक्ट भी यहाँ पर बजेगा। चलिए मैं आपको सुनाता हूँ। आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं, ठीक है। और देख सकते हैं कितना एट्रैक्टिव मेरा वीडियो अब लग रहा है, ठीक है। चलिए मैं आपको फिर से यहाँ से प्ले करके सुनाता हूँ। आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद देख सकते हैं आप देख सकते हैं जब मेरा टेक्स्ट जब आ रहा है तब यहाँ पर साउंड इफेक्ट यहाँ पर साउंड कर रहा है। अब जब जाएगा तब भी यहाँ पर साउंड होता हुआ जाएगा मेरा टेक्स्ट, ठीक है। उसके लिए क्या करेंगे कर्सर को सबसे लास्ट ले आएंगे, ठीक है, जहाँ से मेरा ये टेक्स्ट जाएगा, ठीक है। तो कर्सर को चलिए सबसे पहले यहाँ से जाना स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कर्सर को ले आते हैं। लाने के बाद फिर क्या करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर फिर से म्यूजिक वाला ऑप्शन में सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से इफेक्ट वाला ऑप्शन में सिंपली इस प्रकार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब देख सकते हैं यहाँ पर फिर से फास्ट स्विच वाला बॉक्स में इस प्रकार सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से देख सकते हैं जो मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया था उसको फिर से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इस वाले साउंड इफेक्ट को, ठीक है। यूज में सिंपली इस प्रकार क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही मेरा साउंड इफेक्ट यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। आप देखिए जब मेरा यहाँ पर जो ये टेक्स्ट है जब जाएगा तब यहाँ से, ठीक है, साउंड इफेक्ट भी बजता हुआ जाएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपने वीडियो को एट्रैक्टिव बना सकते हो, ठीक है। यदि आप अपने साउंड इफेक्ट के वॉल्यूम को भी यहाँ से कम करना चाहते हो तो आप इजीली कर सकते हो। कैसे करोगे सबसे पहले साउंड इफेक्ट में सिंपली इस प्रकार से क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ नीचे में वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आप इजीली इसको साउंड को इस प्रकार से कम कर सकते हो, ठीक है। देख सकते हैं इस प्रकार से आप 30-35, 20-25 जितना आप चाहो इस प्रकार से रख सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से ढेर सारा यहाँ पर साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके नीचे में आप देख सकते हैं यहाँ पर व्हीकल यानी कि गाड़ी उड़ी का यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है, हॉर्न का,
देख सकते हैं कार का, हॉर्न 2, कार 3, इस प्रकार से ढेर सारा साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, जो आप अपने एनिमेशन वीडियो में यूज कर सकते हो। ठीक है, फिर यहाँ से बैक चलाते हैं। बैक आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ नीचे में वेदर का एक बॉक्स देखने को मिल जाता है। सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर रेन का साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। देख सकते हैं, और उसके नीचे में रेन 2 है, देख सकते हैं। उसके नीचे में रेन 3 है, देख सकते हैं। इस प्रकार से ढेर सारा साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। ये जो रेन का जो साउंड इफेक्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इसका भी यूज़ आप अपने एनिमेशन वीडियो में कर सकते हो। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने एनिमेशन वीडियो में या फिर टेक्निकल वीडियो में या फिर किसी भी वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज कर सकते हो। ठीक है, और आप देख सकते हैं किस प्रकार से आप अपने वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हो। ठीक है, साउंड इफेक्ट को डालकर। ठीक है, चलिए मैं फिर से आपको प्ले करके सुनाता हूँ। आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल देख सकते हैं। तो आई होप सो गाइज आपको इजीली समझ में चल आया होगा कि किस प्रकार से साउंड इफेक्ट को वीडियो में लगाते हैं। ठीक है, आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पेज पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर दीजिएगा। चलिए गाइज मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।